हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल होम रेमेडीज़ में। फ्रेंड्स, कई बार हमारी एज के साथ साथ या कई बार बच्चों में भी हमारी बोन्स कमज़ोर होने की वजह से हमारे जॉइंट्स में पेन होता है, उसमें आवाज़ें आने लगती हैं और कई बार जॉइंट्स में ज़्यादा पेन होने की वजह से हमारी बॉडी पे या उस पार्ट पे स्वेलिंग भी आ जाती है। जी हाँ दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी रेमेडी नहीं बल्कि एक ऐसा सप्लीमेंट बताने वाले हैं जिसको यूज़ करके आपके जॉइंट्स का पेन या आपकी बोन हेल्थ बहुत अच्छी हो जाएगी। बच्चों में जो कमज़ोर हड्डी होने की जो बीमारी होती है जिसे रिकेट्स कहते हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और फ्रेंड्स, ये जो मैं सप्लीमेंट बताने जा रहा हूँ ये सदियों से यूज़ हो रहा है और फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। तो जानने के लिए हमारे इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस हम लाते रहते हैं। चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देर के शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा सप्लीमेंट है वो है कॉड लीवर ऑयल। जी हाँ दोस्तों, कॉड लीवर ऑयल ये काफ़ी टाइम से हमारे इंडिया में यूज़ हो रहा है और पूरे ओवरऑल कंट्री में यूज़ हो रहा है। इसके देखे जाए तो फ्रेंड्स वैसे तो बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन सबसे पहला फ़ायदा ये आपके जॉइंट्स या बोन हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल है। इसके अलावा ये विटामिन ए और विटामिन डी दोनों में ही भरपूर है। अगर आप इसे डेली 5 ml लेते हैं तो आपके विटामिन ए और विटामिन डी की जो आपको रिक्वायरमेंट होती है वो पूरी डन हो जाती है। बात करी जाए कॉड लीवर ऑयल की तो फ्रेंड्स ये एक कॉड फिश होती है जिसके लीवर से बनाया जाता है। ये रेगुलर फिश ऑयल आते हैं उनसे अलग होता है और उनसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। जी हाँ दोस्तों, जो रेगुलर फिश ऑयल होते हैं वो जैसे टूना फिश वगैरह होती हैं उनके टिश्यूज़ से बनाए जाते हैं, बट ये जो होता है ये कॉड के लीवर से बनाया जाता है। तो फ्रेंड्स, तो अगर आप 5 ml कॉड लीवर ऑयल लेते हैं तो आपको उसमें ये सारी चीज़ें ईजिली मिल जाती हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स ये आपके आई हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। जी हाँ दोस्तों, आई प्रॉब्लम जो कि क्रोनिक इन्फ्लेमेशन की वजह से होती हैं या एज के साथ साथ आई प्रॉब्लम्स होने लगती हैं, ये उनमें आपके लिए बहुत हेल्प करता है। ये आपकी ब्रेन की फंक्शनिंग के लिए, आपके आइज़ के लिए, आपकी स्किन के लिए देखा जाए तो ये बहुत ही एक अच्छा सप्लीमेंट है। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपको इसके 2 टैबलेट डेली मॉर्निंग या इवनिंग आप जब चाहें ले सकते हैं। बहुत इजी टू यूज़ है, आप इजीली परचेज़ भी कर सकते हैं किसी भी मेडिकल स्टोर से। तो फ्रेंड्स, आप इसे अगर आपके जॉइंट्स में पेन है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। आपकी स्वेलिंग है, आपके दर्द होता है, आवाज़ें आती हैं जॉइंट्स में से, तो फ्रेंड्स मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मैं इसे डेली यूज़ करता हूँ। तो फ्रेंड्स, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह भी नहीं है और इसके ओवरऑल बहुत अच्छे बेनिफिट्स हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करेंगे। आपका कोई भी सुझाव या शिकायत है तो मैं कमेंट करके जरूर बताएं। थैंक यू गाइस।